हेलो दोस्तों, ये फ़िलिप्स का 8000B है, SP 8000B। इसका साउंड टेस्ट मैं कर रहा हूँ। और इससे पहले मैंने और भी बहुत सारे सिस्टम यूज़ किया है। अकॉर्डिंग टू ए के एस सर का चैनल है, वो देख के मैंने बहुत ही साउंड सिस्टम यूज़ किया और सभी अच्छा था। और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है, अगर ए के एस सर का चैनल आप देखते या नहीं देखे तो ज़रूर देखिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। और वो एकदम परफेक्ट एकदम राइट इन्फॉर्मेशन देते हैं, जो भी साउंड सिस्टम का देते हैं सब सिस्टम ही अच्छा रहता है। मैंने उनके रिकमेंडेशन के अनुसार ये क्या बोलते हैं FND 3800X उसको भी टेस्ट किया। उसके बाद जेब्रोनिक सांबा वो भी लिया था, बहुत ही अच्छा सिस्टम था। और एक दूसरा चैनल देख के मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन T70X का रिव्यू था उस पर, तो देख के मंगवाया था। लेकिन उतना साउंड सिस्टम उतना अच्छा नहीं था, अच्छा था लेकिन प्राइस के हिसाब से अच्छा नहीं था। बिलीव फॉर मनी नहीं है, रेट बहुत ज़्यादा है, 15,000 है, लेकिन बेस के हिसाब से लाउडनेस बहुत ज़्यादा है, बेस कम है थोड़ा। तो पार्टी के लिए ठीक है लगभग, लेकिन मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, रूम के लिए एकदम परफेक्ट नहीं है। तो ये फ़िलिप्स 8000B के सर को चैनल के देख के लिया, उन्होंने बोला था। ओवेज जेब्रोनिक्स हालो और फ़िलिप्स 8000B में ओवेज 2605 जो है, और जेब्रोनिक्स हालो 4.1 और फ़िलिप्स 8000B, तो उन तीनों में से कौन सा लेना था, तो ए सर ने बोला ये लेने को सिस्टम फ़िलिप्स, तो ये लिया मैंने। बहुत ही अच्छा है, तो बेस भी बहुत अच्छा है, साउंड भी बहुत अच्छा है। मेरे हिसाब से T70X से भी अच्छा है FND इसका साउंड। तो मैं इसका साउंड टेस्ट आपको सुना रहा हूँ, आप थोड़ा सुनिए। ये ऑन कर रहा हूँ मैं अभी इसको। ये रिमोट है, इसमें सब फंक्शंस है। मैंने वॉल्यूम 20 पे रखा है, और बेस को भी मैंने ये सिलेक्ट पे करने से फ्रंट का भी साउंड आता है। फ्रंट का ये इसका बढ़ा रहा हूँ, इसका भी बढ़ा रहा हूँ साउंड, सेंटर का भी बढ़ा रहा हूँ। बेस 20 पे रखा है, और बाकी बेस 30 तक जाता है मैक्सिमम। ये देखिए, ये बेस पूरा 30 तक जाता है, लेकिन मैं इसे 20 पे रखूँगा, और बाकी सब 30 पे रख रहा हूँ स्पीकर का। तो अभी मैं गाना प्ले कर रहा हूँ। बहुत ही अच्छा सिस्टम है ये मैंने सराउंडिंग लगाया चारों तरफ। ये मैं मोबाइल का ऑन कर रहा हूँ, ये मोबाइल का इक्वलाइजर ऑन कर रहा हूँ अभी मैं। इसमें भी बहुत अच्छा साउंड आएगा।
दूसरा गाना प्ले करता हूँ। ये और एक गाना प्ले कर रहा हूँ लास्ट। हाँ, तो ये बोलना चाहूँगा, ये सिस्टम बहुत ही अच्छा है, इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। आप अगर आपको लेना है, 8000 आपका बजट है, मैंने 8400 से लिया तो 400 कॉइन कटा फ्लिपकार्ट से, तो 8000 में मुझे मिला। तो 8000 से आप लेंगे तो एकदम मतलब परफेक्ट है, बहुत ही बढ़िया है। और ये भी मैंने एक सर के वीडियो में देख के लिया था, चैनल पे देख के। ये इनपुट एक देंगे, 5 आउटपुट निकलेगा इससे, मतलब 5 होम थिएटर इससे बजा सकते हैं आप, या 5 और कोई भी ऑक्स से जो बजता है ऐसा 5 और भी बजा सकते हैं आप। ये है, ये देखिए चोको का, तो ये भी आप ले सकते हैं। और यहीं पर ही मैं अपना वीडियो ख़त्म करता हूँ। गुड बाय।